हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल वी मेडिको लर्न में। दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं हिचकी के बारे में। हिचकी हमारे शरीर का रिफ्लेक्टिव एक्शन है। हमारे एब्डोमेन में डायफ्राम की मसल का कंट्रक्शन इरेगुलर हो जाने के कारण हमें हिचकी आती है। ज़्यादातर केस में 1-2 बार या 4 बार होती है हिचकी, लेकिन कभी कभी यह लगातार 1 घंटे या 2 घंटे से भी अधिक हो जाती है। तो अब जानते हैं हम हिचकी के कारण। पहला, एल्कोहलिक या अधिकतम कार्बोनेटेड फ्लूइड का सेवन। दूसरा, ओवर डाइट या अधिक भोजन करना। तीसरा, खाना जल्दी खा लेना। चौथा कारण, स्पाइसी फूड का ज़्यादा सेवन करना। पांचवा, अधिक तनाव या उत्तेजना या ज़्यादा स्मोकिंग करना। छठवां, कॉन्स्टिपेशन या कब्ज होना। सातवां, ट्यूमर या इन्फेक्शन होना। आठवां, किसी नब्ज का डैमेज होना अथवा कई बार दवाई का अधिक सेवन करने से भी हमें हिचकी आती है। तो अब जानते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में। तो सबसे पहले हम जानते हैं इसके घरेलू उपचार के बारे में। पहला, ठंडा पानी पीना चाहिए या ठंडे पानी से गरारा करना चाहिए। मुंह में बर्फ़ के टुकड़े रखने से भी हिचकी चली जाती है। 1 चम्मच शुगर को मुंह में 5 सेकंड के लिए रखें, फिर 1 गिलास पानी पी ले। इससे वेगस नर्व स्टिमुलेट हो जाती है और हिचकी बंद हो जाती है। लेकिन घरेलू उपाय से आराम ना मिले तो एलोपैथिक ट्रीटमेंट दिया जाता है। एलोपैथिक ट्रीटमेंट लेने के लिए एक बार अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें। तो दोस्तों, इसके लिए सिरप एकासिन 2 चम्मच दिन में 3 या 4 बार दी जाती है। ड्रोटिन डीएच टेबलेट सुबह शाम दी जाती है ताकि हिचकी की वजह से पेट में तकलीफ ना हो। इसके अलावा मसल रिलैक्सेंस के रूप में टेबलेट लियोफेन सुबह शाम दी जाती है। अगर इन सब मेडिसिन से आराम ना मिले तो इंजेक्शन ड्रोटिन 2 ml मांसपेशियों में लगाया जाता है, मतलब IM लगाया जाता है, तथा साथ में क्लोजाइन टेबलेट सुबह शाम दी जाती है। इन सब चीज़ों से आराम मिल जाती है।